तो आप लोग भी अपना मोबाइल उठाते हैं और कैमरा खोलते हैं और वीडियो बनाते हैं, साउंड ही नहीं आता है भाई। तो आप लोग भी सिंपल से अपने चले जाते हैं अपना कैमरा में और इधर आपको देखने के लिए मिल जाएगा वीडियो, इसमें आप लोग क्लिक करते हैं और आप लोग ये वीडियो बनाते हैं। तो देख सकते हैं गाइस, जो भी यहाँ पर मैं ये बोल रहा हूँ लेकिन इसमें ये साउंड ही नहीं आएगा गाइस। तो आपको मैं दिखा देता हूँ पहले ये। तो यहाँ पर ये 13 सेकंड ये हो चुका है, इसमें बंद कर देता हूँ और यहाँ पर मैं चला जाता हूँ वीडियो पर। देख सकते हैं गाइस, जो कि 15 सेकंड का ये वीडियो है, इसमें अब मैं क्लिक करके आपको मैं सुना देता हूँ। आप लोग को मैं दिखा देता हूँ इसमें ये साउंड आया या नहीं आया है। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, देख सकते हैं गाइस, कुछ भी यहाँ पर ये साउंड वगैरह नहीं आ रहा है। तो आप लोग का भी ऐसा ये प्रॉब्लम ये बता रहा है, तो आप लोग इसे सही कैसे कर सकते हैं। तो इससे पहले वीडियो कर देना लाइक। तो गाइस आपको ये सही करने के लिए गाइस, तो इधर आपको देखने के लिए मिल जाता है वही सेटिंग, यहाँ पर आपको आ जाना है और यहाँ पर आपको नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है गाइस माइक्रोफोन स्विच, ये जो कि ऑफ है गाइस। तो आपको ये क्या करना है, आपको ये ऑन कर देना है। तो गाइस ये जब भी ये ऑन रहता है तो गाइस तभी यहाँ पर ये साउंड वगैरह ये आता है। तो देख सकते हैं गाइस, अभी जो कि 3 सेकंड अभी हो चुका है। तो अभी मैं इसको मैं ऑफ कर देता हूँ और फिर से हम ये सुनकर हम देख लेते हैं गाइस अभी ये साउंड आया या नहीं आया है। तो देख सकते हैं गाइस, ये 6 सेकंड का ये हो चुका है। तो देख सकते हैं गाइस, अभी जो कि 3 सेकंड अभी हो चुका है। तो अभी मैं इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। देख सकते हैं गाइस, ये साउंड अभी ये आ चुका है। तो गाइस ये आप लोग भी ऐसे करिए कर सकते हैं। तो सिंपल से गाइस यहाँ पर आपको चले जाना अपना सेटिंग पर और इधर आपको देखने के लिए मिल जाता है भाई माइक्रोफोन स्विच। तो जब भी गैस ये ऑफ रहेगा तो गैस आपका जो भी अभी वीडियो वगैरह आप बनाएंगे तो गैस ये साउंड वगैरह नहीं आएगा। लेकिन आप लोग ये जैसे इसे ऑन कर देते हैं तो जो भी ये वीडियो वगैरह आप बनाएंगे तो गैस ये साउंड वगैरह जो भी बोलेंगे सब कुछ ये रिकॉर्ड हो जाएगा। तो आई होप कि वीडियो आपको जैसा अच्छा लगा तो भाई वीडियो करना लाइक। तो मिलेंगे भाई और एक ऐसे इंटरेस्टिंग मज़ेदार वीडियो में।